हेलो फ्रेंड्स, हैप्पीनेस विद गरिमा में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। और आई होप कि आप लोग इस कोरोना के टाइम में अपना और अपनों का बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे। तो इसी के रिगार्डिंग मैंने सोचा कि एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूं। हालांकि ये इन्फॉर्मेशन हो सकता है बहुत सारे लोगों के पास ऑलरेडी होगी, लेकिन इन केस अगर किसी को नहीं पता है तो इट कुड बी वेरी बेनिफिशियल टू यू। और ये है रिलेटेड टू गले की जो हमें खराश हो जाती है। और इस समय आजकल के वेदर में या आजकल का जो कोरोना का टाइम चल रहा है उसमें गले से रिलेटेड या सांस से रिलेटेड या ऐसी कुछ प्रॉब्लम कभी कभी आपको इन जनरल भी हो सकती है जब आप कोविड पेशेंट ना हो तो भी। तो इन केस अगर आपको ऐसा होता है, गले में खराश पड़ती है या खांसी आती है, तो खांसी के लिए हमारे यहाँ एक एज ओल्ड टाइम से एक रेमेडी है, और वो है घी, गुड़ और आदि या अदरक। तो इसमें हमें क्या करना है, बहुत सिंपल सा है। आप थोड़ा सा घी ले लें, 1 टीस्पून के आसपास, और उसमें 1 इंच का अदरक आप ग्रेट कर लें। और वो ग्रेट करके वो अदरक और 1 टीस्पून के ही बराबर जैगरी या गुड़ को आप अच्छे से मैश करके वो उसमें डाल दें। किसी तड़के पैन में या किसी छोटी कटोरी में आप पहले घी डालें, उसमें गुड़ और अदरक को साथ में डाल के मिक्स कर लें और अच्छे तरीके से उसे एकदम लो फ्लेम पे पकने दें। और जब पकेगा तो एक गुड़ के पकने की एक स्मेल आपको अच्छी सी आएगी। और जब आपको ऐसा लगे और कि वो पक गया है तो उसको आप एक किसी छोटे प्लेट बाउल में निकाल के, और जो भी इफ़ेक्टेड पर्सन है उसको आप दें। लेकिन 2 चीज़ें हैं इसमें, एक तो इसे गरम गरम खाना है, बिल्कुल गरम, बस इतना कि आपकी जीभ जल ना जाए, लेकिन गरम गरम खाना है जितना आपका मुंह से सह सके, बर्दाश्त कर सके। और दूसरी बात है कि आधे घंटे तक पानी बिल्कुल नहीं पीना है। तो ये रेमेडी आपकी खांसी में बहुत आराम दे सकती है, आपके गले की खराश को बहुत आराम दे सकती है। और इस तरीके से आप अपने इस एक समस्या से हो सकता है आपको आराम मिले। और आप प्लीज़ इसे ट्राई करिएगा। अगर आपको थोड़ा भी इफ़ेक्टिव लगता है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। मेरे पास ऐसी छोटी छोटी जो भी इन्फॉर्मेशन होगी रिगार्डिंग हेल्थ या और किसी भी इशू पे मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि ये टाइम हम लोगों का बहुत क्रूशियल, सबको खुद को बचाना है, सबको बचाना है और ध्यान रखना है एक दूसरे का। तो इस वजह से मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को कुछ भी थ्रोट रिलेटेड ऐसी कुछ प्रॉब्लम है, खराश है या हल्की फुल्की खांसी है, आप प्लीज़ इसे ट्राई करें दिन में 2 बार। एक बार मॉर्निंग आवर्स में, एक बार रात में, लेकिन जब भी लें पानी आधे घंटे तक नहीं लेना है। और प्लीज़ अपना और अपनों का बहुत ध्यान रखें। मास्क, हैंड वॉश, सैनिटाइज़र, इन सब से एकदम जुड़े रहें। बिल्कुल सोशल डिस्टेंसिंग का अच्छी तरीके से पालन करें और अपना और अपनों को एकदम स्वस्थ, मस्त, एकदम हैप्पी रखिए। और हैप्पीनेस विद गरिमा से जुड़े रहिए। और मेरे पास जो भी छोटी बड़ी कैसी भी इंफॉर्मेशन होगी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक प्लीज़ स्टे हैप्पी, स्टे सेफ एंड स्टे कनेक्टेड विद हैप्पीनेस विद गरिमा। बाय बाय।